हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो आज इस छोटे से मिट्टी के कूलर में आज हम लगाने वाले हैं स्पाइडर प्लांट। तो आप भी देख लीजिए, बहुत ही आसानी से ये प्लांट कहीं भी ग्रो हो जाता है। आप अगर इसे कहीं भी लगा देंगे, थोड़ी सी मिट्टी में भी लगा देंगे, तब भी ये चल जाता है। और इसमें इतनी कोई ज़्यादा केयर की भी ज़रूरत नहीं होती है ज़्यादा कुछ इसमें कि हाँ, अगर आपके पास ऐसा है कि आपको प्लांट का शौक है और जगह नहीं है, स्पेस कम है, तो आप इसे लगा सकते हैं। बहुत ही छोटे से कंटेनर में ये ग्रो हो सकता है।